Hello everyone. This video is a sample recording from our live streaming classes for GATE and UGC NET. If you want to enroll for the live classes for GATE or UGC NET, please call us on the numbers that is given in this video, or you can also visit our website, which is www.digimentor.com. These live streaming classes are complete comprehensive courses, which is having full thorough coverage of all the previous year question papers as well as the course content for the exam preparation. All the best. Please enjoy the video. Hello everyone, good evening all of you. Please join us. Hello Jay, good evening. So in the last class we have covered few topics like GSM, services and architecture of GSM and the basic introduction of mobile computing. So in today's class I'm going to start with the multiple access, because this is the most important topic after 2 or 3 years one questions come from this area, CDMA and TDMA. So these two are the very important terms which used while the multiple access. So let me explain what is CDMA and TDMA, then we will go to the GSM, those we already covered, and GPRS and Edge. These two also important topics. So in the GSM, when firstly GSM come, after that GPRS, and then the enhanced version of GPRS is Edge. Okay, so this is the correct order. Is order mein hum ise complete karenge. First thing is CDMA and TDMA, because GSM ke andar ye do technology use hoti hain. Ye kya hai hamara multiple access. Multiple access ka matlab kya hai ki jab hamare paas many number of users we have aur un sabko डेटा को ट्रांसफ़र करना है, तो उन सब के लिए एक कॉमन चैनल में वो किस तरह से एक्सेस कर पाएंगे. ये आपने कंप्यूटर नेटवर्क्स में भी किया होगा, राइट? कि मोर देन वन यूजर्स वांट टू एक्सेस द शेयर्ड कॉमन चैनल, देन इन दैट केस कॉलिजन इज आल्सो पॉसिबल. सो फॉर दिस टाइप ऑफ सिचुएशंस वी हैव डिफरेंट access are there. I'm going to discuss all this access. Then these are the technologies like GSM, GPRS and Edge. So how they are connected with each other? सबसे पहले हमारे पास GSM आया, उसके बाद उसका जो enhanced version उसके अंदर हमने कुछ improvise किया, then GPRS, and फिर GPRS के अंदर भी कुछ हमने add on किया, फिर हमें क्या मिला? Edge. ठीक है, सो दिस इज़ द करेक्ट ऑर्डर, बिकॉज आपके जो सिलेबस के अंदर GPRS को सबसे लास्ट में लिस्ट डाउन किया हुआ है, एंड GSM को सबसे ऊपर, एंड एज के रिलेटेड उन्होंने कुछ शो नहीं किया हुआ, और कोई टॉपिक शो नहीं किया हुआ आपके सिलेबस में, बट एज के रिलेटेड भी आपके क्वेश्चंस आपके बहुत बार पूछे गए हैं, मैच ऑफ द फॉलोइंग क्वेश्चंस टाइप. सो आपको ये ऑर्डर फॉलो करना है वाइल प्रिपेयरिंग फॉर मोबाइल कंप्यूटिंग. ठीक है, तो फर्स्ट GSM, देन GPRS एंड देन एच. ओके, सो लेट मी स्टार्ट विद द CDMA एंड TDMA. देर वन मोर मल्टीपल एक्सेस इज FDMA. ओके, सो लेट मी स्टार्ट विद दिस फ्रॉम द वेरी बेसिक. सो मल्टीप्लेक्सिंग बेसिकली इट इज़ अ प्रोसेस ऑफ कंबाइनिंग मल्टीपल सिग्नल्स एंड ट्रांसमिटिंग ओवर अ कॉमन चैनल. सो व्हाई वी यूज मल्टीप्लेक्सिंग इन द मोबाइल कंप्यूटिंग? So let's draw one diagram. You have a sender number 1, sender number 2, and so on. So many senders are there, and all of them wants to communicate at the same time with this same common channel. This is the common channel जहाँ से data हमारा क्या करेगा, फॉलो करेगा. ठीक है, फ्लो करेगा. तो यहाँ पर हम क्या यूज़ करेंगे? मल्टीप्लेक्सिंग, ताकि जो हमारा डेटा है वो इस कॉमन चैनल से फ्लो कर सके. तो फिर मल्टीपल एक्सेस क्या है? बेसिकली मल्टीपल एक्सेस इज़ अ व्हेन मल्टीप्लेक्सिंग इज़ यूज्ड
to allow multiple users to communicate over a single common channel. मतलब मल्टीपल एक्सेस एज अ नेम सजेस्ट, बहुत सारे लोग एक साथ एक्सेस कर रहे हैं कॉमन चैनल को, तो उसे हम क्या करें, मल्टीपल एक्सेस, जहाँ पर हमारी क्या यूज़ हो रही है, मल्टीप्लेक्सिंग. सो दिस इज़ हाउ मल्टीप्लेक्सिंग एंड मल्टीपल एक्सेस इज रिलेटेड विद ईच अदर. सो यू कैन से दैट, यू कैन नोट इट डाउन कि मल्टीपल एक्सेस is nothing but a application of multiplexing. These small things are important because जब भी अगर आपको लगे कि multiplexing का क्या role है in the multiple access or FDMA TDMA, then you have to know about this is the relationship between the multiple access and the multiplexing. Okay, so we use for multiple access, we have three technologies. Okay, so let me categorize them one by one. First one is FDMA, second one is your TDMA, and the third one is your CDMA. हमें सिर्फ ये तीनों ही करनी है, उसके बाद there are also different multiple access, but हमारे paper के लिए these three are sufficient. ठीक है, तो first one is FDMA, right? So it means that let me draw one diagram. और फिर मैं उससे आपको डिफ्रेंशिएट करके बताती हूँ. ठीक है, तो यू हैव मल्टीपल यूजर्स, राइट, एंड देयर इज अ कॉमन चैनल बिटवीन दीज. ओके, एंड दे वांट टू transfer the data, right? So for that we have three technologies like FDMA, TDMA and the CDMA. Let me tell you about the FDMA. So basically the full form of FDMA is frequency division multiple access. Frequency division multiple access. ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पर लेट मी ड्रॉ वन डायग्राम. सो यू हैव दिस एंड हियर इज अ फ्रीक्वेंसी. सो हम क्या करेंगे, एज अ नेम सजेस्ट फ्रीक्वेंसी डिवीजन, हम क्या करेंगे, फ्रीक्वेंसी को ही डिवाइड कर देंगे लाइक दिस. ठीक है, जैसे कि ये वाली जो फ्रीक्वेंसी है हमने यूज़र वन को अलोकेट कर दिया, ये वाली फ्रीक्वेंसी हमने किसको अलोकेट कर दी, यूज़र टू को, एंड ये वाली जो फ्रीक्वेंसी है ये हमने किसको अलोकेट कर दी, यूज़र थ्री को. ठीक है, तो हमने क्या किया, फ्रीक्वेंसी को ही डिवाइड कर दिया कि आप इस फ्रीक्वेंसी पर, इस कॉमन चैनल पर आप अपना जो डेटा है वो आप सेंड कर सकते हो. ठीक है, नाउ द सेकेंड वन इज़ योर TDMA. ठीक है, लेट मी फर्स्ट एक्सप्लेन यू द बेसिक पॉइंट बिटवीन ऑल दिस थ्री मल्टीपल एक्सेस. सो दिस इज योर टाइम डिवीजन मल्टीपल एक्सेस. ठीक है, तो यहाँ पर हमारे हम क्या कर रहे हैं, वी आर प्रोवाइडिंग द टाइम स्लोट्स. ठीक है, हमने इतना टाइम स्लॉट प्रोवाइड किया, ये कॉमन चैनल है, इस कॉमन चैनल पर बहुत सारे यूज़र्स हैं, उन सबको अपना डेटा को यहाँ से ट्रांसफ़र करना है, बट कब किसको क्या टर्न मिलेगी, कैसे मिलेगी, वो हमें ये सब टर्म्स बताती हैं. ठीक है, तो अगर मैं यहाँ ये मैं टाइम स्लॉट में अलोकेट कर रही हूँ फॉर यूज़र वन, तो नेक्स्ट टाइम स्लॉट इज़ फॉर यूज़र टू एंड सो ऑन. ठीक है, सो
So this is the basic point between these two. Let me write about this. So basically it provides chunks of frequency spectrum to each user for data transmission. मतलब हमने क्या किया, हर एक यूज़र को डेटा ट्रांसमिट करने के लिए एक फ्रिक्वेंसी चंक उन्हें प्रोवाइड कर दिया. ठीक है, लेट मी राइट सेकेंड पॉइंट फॉर TDMA. देन बेसिकली इट अलाउज मल्टीपल यूजर्स टू शेयर अ कॉमन फ्रिक्वेंसी बैंड बाय अलोकेटिंग डिफरेंट टाइम स्लॉट्स. ठीक है, तो इसमें क्या किया, हमने ऐसा नहीं किया कि इसको हम ये वाली फ्रिक्वेंसी प्रोवाइड कर रहे हैं, इसको ये वाली फ्रिक्वेंसी प्रोवाइड कर रहे हैं, नहीं, हम एक कॉमन फ्रिक्वेंसी लेके चल रहे हैं. बट उस कॉमन फ्रिक्वेंसी को हम क्या कर रहे हैं, ये कॉमन फ्रिक्वेंसी पे हम काम कर रहे हैं और इसे हम टाइम के अकॉर्डिंगली डिवाइड कर रहे हैं फॉर यूजर्स. ठीक है, तो इस मल्टीपल, यहाँ पर जिस तरह से मल्टीपल एक्सेस हम कर रहे हैं, यहाँ पर हमारी यूज़ होती है GSM. ठीक है, GSM किसको फॉलो करता है, TDMA एक्सेस को. इस तरह से वो एक्सेस करता है किसी भी कॉमन चैनल को. ठीक है, ये चीज़ नोट करने वाली है. नाउ द नेक्स्ट वन इज योर CDMA. सो CDMA इट्स अ कोड डिवीजन मल्टीपल एक्सेस सो CDMA यूजर्स हु विश टू कम्युनिकेट through it as given a shared code. CDMA is likened to people having different codes. So let me explain you all these three points. So first one is FDMA, second is your CDMA, and the third one is your CDMA. ठीक है, तो FDMA में सबसे पहले क्या हुआ कि यहाँ पर जो कम्युनिकेशन हो रहा है, ठीक है, तो वो क्या हो रहा है, डिफरेंट पिचेस पे हो रहा है, मतलब डिफरेंट फ्रिक्वेंसीज के बीच में हो रहा है. ठीक है, यहाँ पर हमारे पास कॉमन फ्रिक्वेंसी थी बट एक पर्टिकुलर टाइम स्लॉट्स के अंदर ही डेटा को ट्रांसमिट हम कर पा रहे थे. अब CDMA में क्या है, एक एग्जांपल लेते हैं. यहाँ पर क्या होगा कि एक रूम है, इस रूम में बहुत सारे पर्सन्स आर अवेलेबल. ठीक है, और इन सब की जो लैंग्वेज है वो सबकी क्या है, डिफरेंट है. ठीक है, इस रूम में देर आर नंबर ऑफ पीपल आर देयर एंड दे स्पीक इन डिफरेंट लैंग्वेज. बट नाउ टेल मी दोज हु वांट्स टू यू नो कम्युनिकेट विद ईच अदर, जो एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करना चाहते हैं, सो उनके लिए एक ही कंडीशन होगी कि उन दोनों को सेम ही लैंग्वेज आनी चाहिए. ठीक है, तो इसमें भी यही होगा CDMA में भी, कि हर यूज़र को एक कोड प्रोवाइड किया जाएगा, एक डिफरेंट, एक यूनिक कोड प्रोवाइड किया जाएगा. बट जिसके साथ कम्युनिकेट करना है उनका जो कोड होना चाहिए वो उससे क्या होना चाहिए, मैच करना चाहिए, तभी
the you know the communication is possible between them. ठीक है, तो यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है कि एक कॉमन फ्रिक्वेंसी है और उस पर्टिकुलर टाइम स्लॉट में ही वो ही इज़ एबल टू कम्युनिकेट, ही इज़ एबल टू ट्रांसमिट द डेटा, या फिर एक पर्टिकुलर फ्रिक्वेंसी पे ही वो काम कर सकता है. नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है. हम सिर्फ हर यूज़र को एक डिफरेंट कोड प्रोवाइड करेंगे ताकि वो उस कोड की हेल्प से डेटा को ट्रांसमिट कर सके. अब कैसे कोड को क्या कैसे कोड हमारा हम जनरेट करते हैं, कैसे वो ट्रांसमिट करते हैं, आई डोंट थिंक सो इतना डेप्थ में जाने की ज़रूरत है, क्योंकि मोबाइल कंप्यूटिंग से बहुत डायरेक्ट क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं. क्वेश्चन इस तरह से भी पूछे जा सकते हैं कि GSM के अंदर कौन सी मल्टीपल एक्सेस में से FDM में यूज़ हो रही है, TDM में यूज़ हो रही है, CDM में यूज़ हो रही है. तो बहुत बेसिक क्वेश्चन वो आपसे पूछेंगे. इसकी वर्किंग करना इज जस्ट अ वेस्टेज ऑफ टाइम. बस आपको एक बार ही हर टॉपिक्स को गो थ्रू होना है. आपको एक बेसिक नॉलेज आपको पता होनी चाहिए कि इन टर्म्स का बेसिक मीनिंग क्या है. दैट्स इट. ओके, सो दिस इज FDMA, TDMA एंड CDMA. नाउ लेट मी डिफ्रेंशिएट बिटवीन. So this is the multiple access, different methods of multiple access. GSM हमने last class में cover किया था. अब एक काम करते हैं कि CDMA and GSM के बीच में difference देख लेते हैं, क्योंकि GSM and CDMA से बहुत बार questions पूछे गए हैं, तो उनका difference करना I think it's important, right? So first one is GSM and the second one is your CDMA. Let me write few points for GSM. Please note it on your notebook. That will be helpful for you for MCQ type questions, right? So the first thing is the full form of GSM. This is Global System for Mobiles. It is a worldwide standard for digital cellular telephony used for mobile voice and mobile services. ठीक है, तो बेसिकली हम जो GSM को यूज़ करते हैं वो किस लिए यूज़ करते हैं? वॉइस. ठीक है, जब हम किसी को कॉल करते हैं तो मोबाइल वॉइस के लिए, वॉइस कॉल्स के लिए वी यूज़ द GSM. उसके बाद जब हमने इसका इन्हेंस वर्जन बनाए थे GPRS, उसमें फिर हम इंटरनेट को यूज़ करने लगे थे. वो फिर हम बाद में डिस्कस करेंगे, बट बेसिकली GSM का जो यूसेज था वो वॉइस कॉल्स के लिए तक ही लिमिटेड था. ठीक है, नाउ द नेक्स्ट पॉइंट इज जो कि मैंने आपको अभी बताया है कि GSM मेक्स यूज ऑफ TDMA टेक्नोलॉजी फॉर ट्रांसमिटिंग द सिग्नल्स और यहाँ पर हम यूज़ करते हैं सर्किट स्विचिंग. आई थिंक आपने कंप्यूटर नेटवर्क्स में सर्किट स्विचिंग एंड पैकेट स्विचिंग किया होगा. अगर नहीं भी किया है दैट विल बी फाइन. सर्किट स्विचिंग और पैकेट स्विचिंग में सिर्फ डिफरेंस इतना ही होता है, जैसे कि अगर कोई ये पाथ है, यहाँ से हमने डेटा को ट्रांसमिट करना शुरू किया, तो सर्किट स्विचिंग में आपके डेटा के पैकेट्स को आपको पता होगा कि कौन सा पाथ को आपको फॉलो करके और आपके डेस्टिनेशन तक कैसे आपको जाना है. ठीक है, तो इस तरह से हम पहले से प्री डिफाइंड पाथ सेटल होता है कि आपको यहाँ से जाके अपने डेस्टिनेशन तक जाना है. ठीक है, तो ये आपकी हो गई सर्किट स्विचिंग, इतना ही आपको समझना है. उसके बाद CDMA. तो CDMA क्या है? सो फर्स्ट पॉइंट ऑफ CDMA इज a टाइप ऑफ मल्टीप्लेक्सिंग that enables, now you know
why I use this type of multiplexing, क्योंकि सी डी एम में भी मल्टीप्लेक्सिंग हो रही है कि बहुत सारे डिफरेंट कोड्स हैं हमारे पास, डिफरेंट यूज़र के डिफरेंट कोड्स लोकेट हुए हैं, फिर वो कॉमन चैनल से ट्रांसमिट होंगे, जिसको जिसके साथ कम्युनिकेट करना है तो अकॉर्डिंग टू दैट कि उनका जो मैच करेगा कोड तो उसके अकॉर्डिंग वो दे आर एबल टू कम्युनिकेट विद ईच अदर. सो सी डी एम इज़ अ टाइप ऑफ मल्टीप्लेक्सिंग दैट इनेबल वेरियस सिग्नल्स टू ऑक्यूपाई अ सिंगल ट्रांसमिशन चैनल, अ सिंगल ट्रांसमिशन चैनल. द सेकेंड पॉइंट इज सी डी एम ए differs from FDMA and TDMA because user has access to the whole bandwidth for the entire duration. Last point is basic principle is that different CDMA codes are used to distinguish between different users. ठीक है, so these are the three points. तो सी डी एम ए का फर्स्ट पॉइंट क्या है, सी डी एम ए इज अ टाइप ऑफ मल्टीप्लेक्सिंग दैट इनेबल्स वेरियस सिग्नल्स टू ऑक्यूपाई अ सिंगल ट्रांसमिशन चैनल. सी डी एम ए डिफर्स फ्रॉम एफ डी एम ए एंड टी डी एम ए, जो अभी हमने किया. ये क्यों इससे डिफरेंट है, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, बिकॉज यूजर हैज एक्सेस टू द होल बैंडविड्थ, एंड क्योंकि एफ डी एम ए में पूरी बैंडविड्थ के ऊपर एक्सेस नहीं होता था, तो दैट्स वाई वी आर सेइंग इट कि यूज़र हैज़ एक्सेस टू द होल बैंडविड्थ एंड फॉर द इंटायर ड्यूरेशन. क्योंकि टी डी एम ए में ये लिमिटेशन थी कि फॉर कुछ सेकेंड्स के लिए या कुछ मिनट्स के लिए ही एक्सेस मिलता था फॉर पर्टिकुलर यूज़र को, तो यहाँ पर इंटायर ड्यूरेशन के लिए भी मिल रहा है. तो यहाँ पर बेसिक प्रिंसिपल क्या, बेसिक प्रिंसिपल पर ये काम कर रहे हैं. बेसिक प्रिंसिपल इज़ दैट different CDMA codes are used to distinguish between the different users. मतलब सबको different different codes हम provide कर रहे हैं for the communication purpose. ठीक है, now let's move to the next topic which is GPRS. So those who are not covered GSM topic, so don't worry about it because GPRS is already contained GSM in it. So मैं आपको GSM का भी एक बार रिवाइज हो जाएगा आपका साइड बाई साइड. सो टॉपिक नेम इज GPRS. लेट मी राइट फ्यू पॉइंट्स, देन आई विल एक्सप्लेन यू वन बाय वन. फर्स्ट थिंग इज लेट स्टार्ट फ्रॉम द वेरी बेसिक, the full form of GPRS. So basically it is a general packet radio service. The GPRS technology, second point, this is the second point. The GPRS technology was established to provide higher data rate as compared to GSM. ठीक है, तो first point is the full form which is General Packet Radio Service. एंड द सेकेंड कि हम GPRS पे हमने क्यों जंप किया, वाई,
because GPRS technology was established to provide a higher rate as compared to the GSM. Okay. Now the next point is GPRS is a third generation step toward the इंटरनेट एक्सेस. ठीक है, तो वहाँ पर हमारा 2G तक हम यूज़ करते थे इन GSM के अंदर, एंड दिस इज़ द थर्ड स्टेप, थर्ड 3G स्टेप टूवर्ड्स द इंटरनेट एक्सेस. तो अब यहाँ हम क्या कर रहे हैं कि इंटरनेट एक्सेस इज ऑल्सो पॉसिबल हेयर, राइट. नेक्स्ट पॉइंट इज GPRS. ये पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ नोट इट डाउन. GPRS also known as GSM-IP, right? GPRS में हम यूज करते हैं पैकेट स्विचिंग. ठीक है, तो द फर्स्ट पॉइंट इज द फुल फॉर्म. सेकेंड पॉइंट इज कि हमने GSM से GPRS पे क्यों जंप किया, हायर डेटा रेट के लिए. एक रीज़न तो हमारे पास ये था, दूसरा रीज़न ये था कि हमें सिर्फ वॉइस कॉल नहीं करनी, हमें इंटरनेट से डेटा भी एक्सेस करना है, और यू नो डेटा का जो भी डिमांड रहेगी यूज़र की, तो उसके अकॉर्डिंगली हमें कहाँ जंप किया, 3G पे जंप किया, जहाँ पर हम इंटरनेट एक्सेस भी अब पॉसिबल है. उसके बाद GPRS इज़ ऑल्सो नोन एज GSM-IP. अब GSM तो मतलब जो आपका आर्किटेक्चर था GSM का वो तो रहेगा ही रहेगा. GSM में क्यों रहेगा, क्योंकि वॉइस कॉल तो GPRS भी प्रोवाइड कर रहा है, बट एडिशनली क्या प्रोवाइड कर रहा है, डेटा की जो भी हमें हम गूगल से जो भी हमें डेटा चाहिए, राइट. सो एवरीथिंग जो भी हम उसमें राइट करते हैं, तो उन सब के लिए हमें एडिशनली भी जो हमारी फंक्शनैलिटी वो GPRS के अंदर क्या हुई, एड ऑन हुई, और फिर उसको हम इसने कहा कि ऑल्सो नोन एज GSM. GSM वाली तो फीचर्स हैं प्लस IP. IP मतलब इंटरनेट अगर हमारे एक्सेस हुआ तो हमें IP इंटरनेट प्रोटोकॉल इज ऑल्सो कम्स इन टू द पिक्चर. तो दिस इज द पार्ट ऑफ टू थिंग, GSM प्लस IP. ठीक है, आप इस तरह से याद रख सकते हो. एंड द नेक्स्ट पॉइंट इज GPRS यूज पैकेट स्विचिंग. ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, बिकॉज GSM में हम सर्किट स्विचिंग यूज़ करते थे, यहाँ पर हम पैकेट स्विचिंग यूज़ कर रहे हैं, मतलब यहाँ पर हम वायरलेस कनेक्शंस पे बात कर रहे हैं. ठीक है, इसमें ऐसा नहीं है कि हमारे पास प्री डिफाइंड पाथ है कि अगर हमें डेस्टिनेशन तक जाना है तो ये पाथ हमें फॉलो करना है एंड फाइनली वी रीच्ड. नो, ये वायरलेस है, तो इसमें क्या करेंगे, हम अपने पैकेट्स को भेज देंगे, फिर नोड टू नोड एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करके फिर वो फाइनली अपनी डेस्टिनेशन तक पहुंच पाएगा. ठीक है, तो यहाँ पर प्री प्लान्ड कोई पाथ नहीं होता, हर जो पैकेट्स हैं एक जब भी वो होप टू होप ट्रांसमिशन करेंगे तो अकॉर्डिंग टू दैट वो अपने डेस्टिनेशन प्लेस तक पहुंचेंगे. ठीक है, तो ये पॉइंट यहाँ पर नोट करने वाला है कि यहाँ पर ये फॉलो करता है आपकी पैकेट स्विचिंग. ठीक है, सो लेट मी राइट द की फीचर्स ऑफ GPRS. की फीचर्स मतलब क्या क्या चीज़ें हमने जो है GSM के अंदर एड ऑन की है. ठीक है, क्या क्या इसकी फीचर्स रहेंगी, तो हमारे पास थ्री फीचर्स आर. फर्स्ट फीचर इज तो यहाँ पर हमारा क्या रहा, ऑनलाइन फीचर हमारी इंट्रोड्यूस हुई. ठीक है, तो डायल अप प्रोसेस को इन्होंने रिमूव करके ऑनलाइन एप्लीकेशन इन्होंने प्रोवाइड की फीचर्स. ठीक है, सेकेंड पॉइंट इज अपग्रेड टू एग्जिस्टिंग सिस्टम. ठीक है, तो सेकेंड पॉइंट का क्या मतलब है कि जो हमारे पास जो हमारे हैंडसेट से जो GSM पे काम कर रहे थे उन्हीं को हमने एग्जिस्टिंग सिस्टम को ही अपग्रेड करके इसको हमने इम्प्लीमेंट करवाया. ठीक है, एंड द थर्ड पॉइंट इज दिस इज अ एन इंटीग्रल पार्ट
of future 3G system. ओके तो ये पॉइंट मैं आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुकी हूँ. सो अब क्या करते हैं कि आर्किटेक्चर देखते हैं GPRS का. सो ये तो कुछ बेसिक पॉइंट्स थे कि पैकेट स्विचिंग यूज़ करते हैं, GSM IP इसको क्यों बोलते हैं क्योंकि इसमें इंटरनेट एक्सेस भी है प्लस वॉइस कॉल की फैसिलिटी भी है, और फिर हमने इसको यहाँ पर हमने हायर डेटा रेट के लिए इसे इंट्रोड्यूस करवाया. ठीक है तो अब एक बार ही इसका आर्किटेक्चर देख लेते हैं कि वो हम कैसे डिफाइन करेंगे. सो दिस इज योर मोबाइल हैंडसेट राइट. दीज आर द बेस स्टेशन, जो भी टावर्स आप अपने आसपास देखते हो जहाँ से आपको सिग्नल मिलते हैं. लास्ट क्लास में हमने देखा था कि जो बेस स्टेशन कंट्रोलर है, ये जो आपके बेस स्टेशंस हैं वो किसको रिपोर्ट करते हैं, बेस स्टेशन कंट्रोलर को. और फिर जो आपका बेस स्टेशन कंट्रोलर है वो किससे कम्युनिकेट करता है, उसके बाद MSC से. और MSC से मोबाइल स्विचिंग सेंटर के बाद आप कहाँ जाते हो, दिस इज़ द PS वॉइस नेटवर्क, वॉइस नेटवर्क के पास. ठीक है सो यहाँ तक का जो आपका, और कुछ आपने देखा था कुछ डेटाबेस और रजिस्टर्स ऑल्सो एसोसिएटेड विद MSC, जहाँ पर जो भी आपका यूज़र है उसके रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है वो यहाँ पर स्टोर होगी. ठीक है तो इतना अगर हम देखें, ये आर्किटेक्चर आपका, ये एक सिंप्लीफाइड आर्किटेक्चर है GSM का. मतलब कि अगर किसी को भी फ़ोन कॉल के लिए अगर यहाँ से रिक्वेस्ट आई है फॉर वॉइस कॉल, तो यहाँ से वो सिग्नल यहाँ से ट्रांसमिट होकर BTS से BSC के पास जाएगा, फिर BSC से किसके पास जाएगा, MSC के पास, और MSC फिर उसकी ऑथेंटिकेशन वगैरह देखकर उसे वॉइस कॉल प्रोवाइड करवाएगा. ठीक है तो ये यहाँ तक का था GSM में. बट यहाँ पर हमने क्या किया, एडिशनल फीचर्स हमने प्रोवाइड किए. तो एडिशनल फीचर्स को हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, यहाँ पर इंट्रोड्यूस करवाएंगे पैकेट कंट्रोल यूनिट, फिर आपका आएगा SGSN, फिर है GGSN. आपको ज़्यादा डेप्थ में करने की ज़रूरत नहीं है, बस मैं आपको एक सिंप्लीफाइड आर्किटेक्चर समझा रही हूँ कि जो एडिशनली हमने जो चीज़ें GPRS के अंदर ऐड करी हैं वो हम कैसे उसको शो करेंगे. ठीक है एंड दिस इज़ द डेटा नेटवर्क, डेटा नेटवर्क. अब क्या होगा, लेट मी राइट द फुल फॉर्म ऑफ दीज टू. सो दिस इज बेसिकली सर्विस GPRS सपोर्ट नोड, एंड द सेकेंड वन इज योर गेटवे GPRS सपोर्ट नोड. तो अभी हमने क्या किया कि GSM का ये स्ट्रक्चर था, सिर्फ तीन चीज़ें हमने यहाँ पर, दो चीज़ें हमने ऐड ऑन करी GPRS के अंदर. सबसे पहली चीज़ तो है PCU. PCU की फुल फॉर्म आपकी हुई पैकेट कंट्रोल यूनिट, पैकेट कंट्रोल यूनिट. ठीक है और जो दूसरी चीज़ इंट्रोड्यूस हुई GPRS के अंदर वो भी सपोर्ट नोड. दो सपोर्ट नोड हमने यूज़ करी, पहली है सर्विस GPRS एंड द सेकेंड वन इज़ गेटवे GPRS. ठीक है इतना हो गया. उसके बाद अब यहाँ पर हमारे पास मोबाइल स्टेशन से, कि आपका मोबाइल स्टेशन है, यहाँ से आपके दो तरह की डिमांड आ सकती है. एक डिमांड आ सकती है वॉइस कॉल के लिए और एक आ सकती है डेटा एक्सेस के लिए, क्योंकि इंटरनेट अवेलेबल है तो हम डेटा एक्सेस के लिए भी डिमांड आ सकती है मोबाइल स्टेशन से. अब यहाँ पर ये जो ये BTS से सिग्नल गया किसके पास, गया BSC के पास. अब इस BSC के अंदर ही आप कह सकते हो कि ये जो PCU है वो हमने क्या कर दिया, अटैच कर दिया. अब PCU क्या डिसाइड करेगा, ये डिसाइड करेगा कि जो रिक्वेस्ट है मोबाइल स्टेशन से वो डेटा के लिए आई है या फिर वॉइस कॉल के लिए आई है. अगर वो डेटा के लिए आई है तो हम ये वाला रूट फॉलो करेंगे, और अगर वॉइस कॉल के लिए आई है तो हम क्या करेंगे, ये वाला जो रूट है वो फॉलो करेंगे. वेरी सिंपल. तो अगर वॉइस कॉल के लिए आई है तो सेम GSM में जो भी है वो MSC के साथ करेगा, फिर उसका जो भी ऑथेंटिकेशन चेक किए करेगा और वॉइस
नेटवर्क तक वो चला जाएगा, ठीक है। बट अगर डेटा रेट, अगर डेटा के लिए आई है तो वो जो रिक्वेस्ट है वो यहाँ से PCU से फिर ट्रांसफ़र हो जाएगी टू द सर्विस GPRS सपोर्ट नोड से, फिर गेटवे GPRS सपोर्ट नोड से, फिर डेटा नेटवर्क तक, ठीक है। सो ये आपका क्या रहेगा, इसका फ्लो रहेगा। तो यहाँ पर जो आपका ये जो सर्विस GPRS सपोर्ट नोड है, यहाँ पर इसकी क्या क्या फंक्शनैलिटी रहेगी, मतलब ये क्या क्या ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं जो ये फॉलो करेगा। सबसे पहले क्या करेगा कि ये डेटा को कंप्रेशन करने का काम कौन करेगा, GSL, राइट। सेकंड फंक्शनैलिटी इज ऑथेंटिकेशन, ठीक है भाई, जिसने रिक्वेस्ट की है क्या वो ऑथेंटिकेट यूज़र है इस नेटवर्क का या नहीं। सो ये और भी बहुत सारी फंक्शनैलिटी है जो कि सर्विस GPRS सपोर्ट नोड फॉलो करें, मोबिलिटी इज़ वन ऑफ द सर्विस। उसके बाद आपका आता है GGSN जो कि है गेटवे GPRS सपोर्ट नोड। तो ये आपका एज अ इंटरफेस की तरह काम करेगा, या फिर एज अ आप लगा लो कि राउटर की तरह काम करेगा, या फिर एक इंटरफेस की तरह काम करेगा, जो कि इस जो ये डेटा नेटवर्क है यहाँ से जो भी डेटा आ रहा है, इनकमिंग डेटा आ रहा है या आउटगोइंग डेटा आ रहा है, उन सबको क्या करेगा, ये चेक ऑन करेगा, ठीक है। सो दिस इज़ द यू नो वेरी सिंपल एक्सप्लेनेशन ऑफ द GPRS आर्किटेक्चर। नाउ द नेक्स्ट वन इज़ योर एज। सो द फुल फॉर्म ऑफ एज इज इन्हेंस्ड डेटा रेट फॉर ग्लोबल इवोल्यूशन, ठीक है। और आप इसे कह सकते हो कि ये आपका इन्हेंस्ड GPRS है, ठीक है। तो मतलब GPRS के अंदर जो हमने फंक्शनैलिटीज़ को ऐड किया था एज़ कम्पेयर टू GSM, तो इसमें हमने फिर दोबारा से GPRS को जब इन्हेंस किया तो फिर हमारे पास क्या टर्मिनोलॉजी आई, नई टेक्नोलॉजी एज, ओके। सो इन दिस ऑल्सो नो चेंजेस आर needed to the existing core network infrastructure. Like GPRS, in this also we use the packet switching, ठीक है। And the next point is the use of new modulation, the use of new protocol results in dramatically increase throughput and capacity gains enabling 3G services in existing GSM or you can say GPRS. ठीक है, तो फर्स्ट पॉइंट इज़ योर इन्हेंस डेटा रेट्स फॉर ग्लोबल इवोल्यूशन इज़ द फुल फॉर्म। ये इन्हेंस वर्जन है GPRS का। नो चेंज आने रही टू द एग्जिस्टिंग कोर नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर, ज़्यादा कुछ चेंज नहीं होगा इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर। पैकेट स्विचिंग वैसे ही यूज़ करेंगे जैसे हम GPRS के अंदर यूज़ कर रहे थे। तो द यूज़ ऑफ न्यू प्रोटोकॉल रिजल्ट इन ड्रामेटिकली इंक्रीज द थ्रोपुट एंड कैपेसिटी गेन इनेबलिंग सर्विसेज इन एग्जिस्टिंग, मतलब इसको इम्प्लीमेंट करवाने से हमारी इंक्रीज होगी थ्रोपुट एंड द कैपेसिटी गेन्स इनेबलिंग 3G सर्विसेज। सो दिस इज़ द एडवांटेज ऑफ द एज कि हमने एज को क्यों यूज़ किया।
So this is about GSM, GPRS and Edge, and we have covered the different multiple access. So till now we have covered GSM CDMA services and architecture of GSM, mobile computing and the GPRS and the Edge one, right? So in the tomorrow class we will going to cover middleware and gateway for mobile computing, right? And the second one is your mobile IP and the next one is your communication satellites. So these three topics I'm going to cover in the next class. Okay, after that I think one more class I'll take, and the whole topic of mobile technology is going to be covered. Okay, so thank you so much everyone. Good evening. Bye-bye.